सत श्री अकाल दोस्तों, अज आप गल करांगे पंजाब ट्रिप प्लस बोर्ड क्लर्क एग्जाम के बारे। 11 दिसंबर 2021 ਨੂੰ क्लर्क IT ਤੇ अकाउंट्स क्लर्क ਦਾ एग्जाम ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਤੇ 12 ਦਿਸੰਬਰ 2021 ਨੂੰ ਆਪਣਾ क्लर्क ਦਾ एग्जाम ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਤੇ 10 दिन हो चुके ने। हाल तक कोई ऑफिशियली आंसर की इन्होंने कोई अपडेट नहीं पाया। तो जोड़े यूट्यूब पे कुछ कई चैनलों ने उन्होंने अपनी अनऑफिशियली आंसर की पाई सी, उन्होंने अकॉर्डिंग बच्चों ने अपने स्कोर चैक किए हैं। तो बच्चे चाह रहे हैं कि टाइपिंग टेस्ट कदों होएगा, कि हुण 10 दिन हो चुके हैं, कोई आंसर की आई नहीं। इन्हों की कोड ऑफ कंडक्ट भी नेड़े लगन वाला है। तो ट्रिप प्लस बोर्ड का समझ नहीं आ रहा कुछ कि इन्ना सब लेट क्यों हो रहा है। हाले तक पटवारियों की ज्वाइनिंग नहीं हुई, ठीक है। तो उस तो बाद एक्साइज की कोई ज्वाइनिंग नहीं हुई हाल तक। जेल वार्डर की भर्ती भी लटकी पई है। जिवें लास्ट टाइम 2018 होया सीगा कि क्लर्क का एग्जाम 6 मई 2018 ਦੇ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਤੇ उसकी टाइपिंग 3 महीने बाद लीती सी। हुण इहदे विच बच्चे टेंशन 'ਚ इस गल 'ਚ ने, क्योंकि जिहड़े नवें बच्चे ने वो की करदे ने कि पहलां क्लर्क का एग्जाम दे दिंदे ने, लगता है कि स्कोर 70-80 उन्होंने बन रहे हैं। तो हुण वो चाहते हैं कि असीं टाइपिंग सीखीए। मैनूं काफ़ी बच्चों के फोन आ रहे सीगे कि सर तुसीं इस ते एक वीडियो पाओ कि असी प्रोटेस्ट करना चाहते हैं कि हाल तक ऑफिशियल आंसर की नहीं पाई, टाइपिंग भी जल्दी नहीं ले रहे ये। तो कई परसनों तो पहले ही सुन लिया सी मैंने, जिमें कि कुछ बोर्ड वालों ही कुछ हदायतां सीगियां, मतलब कि मेरे अंदर कई इंटरनल सोर्स है ने, उन्होंने तो पता लग गया सीगा कि ये भर्ती लटकाणगे क्लर्क दी, क्योंकि इन्होंने पेपर लेने तो बाद जदों एग्ज़ाम हो जाना है तो उस तो बाद इलैक्शन हो जाना, उस तो बाद टाइपिंग बारे मैनूं सुनने च मिल रहा सी। बट मैं नहीं चाहता कि बच्चों के भविख नाल खिलवाड़ होवे, क्योंकि हुण कुछ बच्चे ऐसे ने जो हले सीख रहे हैं टाइपिंग। अगर टाइपिंग हुण 10 दिनों या 15 दिनों हो जाती है तो जोड़े बच्चों का स्कोर ठीक ठाक स्कोर बन रहा है, ठीक है, तो उन्होंने फुल चांस ने कि वह क्लर्क च भर्ती हो जाएंगे। तो जोड़े बच्चों के हाई नंबर बन रहे हैं, ज़्यादा नंबर बन रहे हैं, तो उन्होंने को चांस अगर 3 महीने बाद टाइपिंग होंदी है तो वो टाइपिंग सीख के तो उन्होंने टक्कर दे सकते हैं। तो मेन गल हुण ये है कि इसकी ऑफिशियल आंसर की कदों आएगी, तो इन्ने लेट क्यों कर रहे हैं। एक चीज़ होर देखने वाली है कि हुण कल तो परसों एग्ज़ाम होया सीगा जूनीयर ड्राफ्ट्समैन का, तो हाले तक उहदी भी आंसर की नहीं पाई इन्होंने, वो तो हाले लेटेस्ट ही होया। अगर पंजाब ट्रिप प्लस बोर्ड क्लर्क तो पहला उसकी आंसर की आ जाती है, ठीक है, तो फिर तो प्रोटेस्ट करना बनता है, लाजमी बनता है, क्योंकि उस पेपर में 10 दिन हो चुके हैं। तो एक पेपर तुसीं जिहड़ा कल लिता है तुसीं उहदी आंसर की पा रहे हो, है ना। तो इसलिए बच्चों को बेनती है कि वध तो वध तुसीं अपना अगर कोई प्रोटेस्ट तुसीं ज़ाहिर करना चाहते हो, ठीक है, तो एक ना मैं तुहानूं ऑफिशियली ईमेल ID दस रहा, तुसीं नोट कर लिओ। तो ये तुसीं पंजाब ट्रिप प्लस बोर्ड की ऑफिशियल वैबसाइट पर जाओगे ना, जो कंटैक्टस के विच ये ऑफिशियली उन्होंने ईमेल ID पई है, तुसीं वध तो वध इन्हां नूं मेल करो कि ऑफिशियल आंसर की जल्दी पाण। क्योंकि देखो राजे, ऑफिशियल आंसर की जल्दी आ जाएगी, ठीक है, उस तो बाद ऑब्जैक्शन वास्ते हफ्ता लग जाएगा, ठीक है। ऑब्जैक्शन तो बाद फिर हफ्ते उस तो अगले हफ्ते तक फिर ये नॉर्मलाइजेशन करके तुहाडी रिजल्ट पाणगे, जिवें जेल वार्डर का पाया सीगा, ठीक है। फिर उस तो 10-15 दिन बाद टाइपिंग, मतलब तुसीं लगा के चलो मोटा मोटा 1 महीना होर लगेगा। अगर अज दे दिन ऑफिशियल आंसर की आ जाती है तो 1 महीना होर लगेगा टाइपिंग होने तो, सारे प्रोसैस होने तो बाद। उस तो बाद जिहड़ा काउंसलिंग का टाइम है वो बाद दी गल्लां ने, वो शायद इलैक्शन तो बाद होवे। तो बाकी तुसीं जिन्ने तो जिन्ना ज़्यादा मीडिया इकट्ठा करके प्रोटेस्ट करोगे, है ना, उत्थे ऑफिस जाके चेयरमैन सर नूं रिक्वेस्ट करोगे जां कोई मंग पत्र दोगे, ठीक है, जां तुसीं जिन्ने तुहाडे एरिया के MLA लीडर हैं उन्होंने मिलोगे, ठीक है, अपना तुसीं रिक्वेस्ट पाओगे कि इहदी आंसर की टाइपिंग जल्दी तो जल्दी हो सके, कि तां जो बच्चों के भविख नूं बचाया जा सके। थैंक